हेलो विद्यार्थी मित्रों, क्रिएटिव टीचिंग यूट्यूब चैनल में फरी एक बार आपनु स्वागत छे। आजे आपणे गुजरातनो सांस्कृतिक वारसो अने साहित्यना इम्पोर्टेंट प्रश्नो जोवाना छीए। आ अगाउ मैं आना बे लेक्चर चलाव्या छे अने ए पहेला मैं गुजरातनो इतिहास, भारतनुं बंधारण अने गुजरातनी भूगोल उपर लेक्चर लीधेलो छे। जो तमे ए सीरीज पण न जोई होय तो जईने ज जोई लेजो, कारण के आवनारी एक्जाम माटे तमने खूब ज इम्पोर्टंट साबित थशे। तो चलो आज नो लेक्चर चालू करिए। ए पहला जो तमे मारी चेनल पर नवा होय तो चेनल ने सब्सक्राइब करी बेल आइकन क्लिक करी देजो अने वीडियो ने लाइक करी देजो अने वधुमां वधु शेयर करजो। तो चलो आज नो लेक्चर चालू करिए। तो जोईए तो कंडला बंदर नी स्थापना क्यारे थयेली। तो कंडला बंदर नी स्थापना 1931 मां थयेली। तो कंडला बंदर महाबंदर क्यारे जाहिर करवामां आव्युं हतुं। तो कंडला बंदर महाबंदर 1955 मां जाहिर करवामां आव्युं हतुं। एटले के कंडला बंदर नी स्थापना 1931 मां थई हती अने तेने महाबंदर नो दरज्जो 1955 मां आपवामां आव्यो हतो। तो कच्छनुं नानुं रण आगळ वधतुं अटके ते माटे कया बंधनी रचना कराई छे। तो कच्छनुं नानुं रण आगळ वधतुं अटके ते माटे सूरज बाजरी बंधनी रचना कराई छे। तो कृष्ण भगवानी चौल क्रिया एटले के बाबरी क्यां थई होवानुं मनाय छे। तो कृष्ण भगवानी चौल क्रिया अंबाजीमां थई होवानुं मनाय छे। तो आख्यान शब्दनो सौप्रथम उपयोग कोणे कर्यो हतो। तो आख्यान शब्दनो सौप्रथम उपयोग भालणે कर्यो हतो। तो सौप्रथम कड़वाबद्ध आख्यान कोणे लख्युं हतुं अने कयुं हतुं। तो सौप्रथम कड़वाबद्ध आख्यान नल आख्यान हतुं अने ते भालणે लख्युं हतुं। तो रणमल चौकड़ी क्या आवेली छे। तो रणमल चौकड़ी ए ईडर मां आवेली छे। तो ईडरियो गढ़ कोने बंधाव्यो हतो। तो ईडरियो गढ़ ए राजा वेणी वसलाए बंधाव्यो हतो। तो छोटा उदयपुर राठवा आदिवासीओ होली पर कया मेळामां बाळकोने खभे बेसाडीने आगमो चाले छे। तो छोटा उदयपुरना राठवा आदिवासीओ होली पर चूलनो मेळो હોય તેમાં બાળકોને ખભે બેસાડીને આગ પર ચાલે છે। તો વડોદરા માટે વીર ક્ષેત્ર વડોદરુ તેવો શબ્દ પ્રયોગ કોણે કર્યો હતો। તો વડોદરા માટે વીર ક્ષેત્ર વડોદરુ તેવો શબ્દ મહાકવિ પ્રેમાનંદે કરેલો। લીલા રંગનો આરસ ગણાતો ડોલાઈમ ગુજરાતમાં ક્યાંથી મળે છે। તો લીલા રંગનો આરસ ગણાતો ડોલમાઇન એ ગુજરાતમાં વડોદરાના છુછાપુરામાંથી મળે છે। તો મોઢેરા મંદિર પાસે આવેલા કુંડનું નામ શું છે। તો મોઢેરા મંદિર પાસે આવેલા કુંડનું નામ મૃગકુંડ છે। તો આનંદપુર, અનર્થપુર, વૃદ્ધનગર, ચમત્કારપુર કયા નગરના પ્રાચીન નામ છે। તો આનંદપુર, અનર્થપુર, વૃદ્ધનગર કે ચમત્કારપુર એ વડનગરના પ્રાચીન નામ છે। તો ભારતનું એકમાત્ર કુતમત માતાનું મંદિર ક્યાં આવેલું છે। તો ભારતનું એકમાત્ર કુતમત માતાનું મંદિર આસજોલ મહેસાણામાં આવેલું છે। તો મહાગુજરાતનું અંતિમ અધિવેશન ક્યાં ભરાયું હતું। તો મહાગુજરાતનું અંતિમ અધિવેશન વિસનગર મહેસાણામાં ભરાયું હતું। તો ગાંધીનગરમાં આવેલ અડાલજનું પ્રાચીન નામ શું છે। તો ગાંધીનગરમાં આવેલ અડાલજનું પ્રાચીન નામ ગઢ પાટણ છે। તો પોરબંદર ખાતેનું ગાંધીજીનું નિવાસસ્થાન કયા નામે ઓળખાય છે। તો પોરબંદર ખાતે આવેલું ગાંધીજીનું નિવાસસ્થાન કીર્તિ મંદિર નામે ઓળખાય છે। તો બાણ ભટ્ટ તરીકે પ્રસિદ્ધ થયેલ કવિ કોણ છે। તો માણ ભટ્ટ તરીકે પ્રસિદ્ધ થયેલ કવિ પ્રેમાનંદ છે। તો ખંભલાઈ માતાનું પવિત્ર સ્થાનક કયા જિલ્લામાં આવ્યું છે। તો ખંભલાઈ માતાનું પવિત્ર સ્થાનક એ આણંદ જિલ્લામાં આવેલું છે। તો ગુજરાત રાજ્યમાં આપતી વ્યવસ્થાપન માટે મધ્યસ્થ સંસ્થા કઈ છે। તો ગુજરાત રાજ્યમાં આપતી વ્યવસ્થા માટે મધ્યસ્થ સંસ્થા ગુજરાત રાજ્ય આપત્તિ વ્યવસ્થા સત્તા મંડળ છે।
તો આદિવાસીના ઉત્કર્ષ પ્રવૃત્તિ માટે જાણીતો હરિવલ્લભ પરીખનો રંગપુર આશ્રમ કયા જિલ્લામાં આવેલો છે? તો આદિવાસીઓની ઉત્કૃષ્ટ પ્રવૃત્તિઓ માટે જાણીતો હરિવલ્લભ પરીખનો આશ્રમ રંગપુર એ વડોદરા જિલ્લામાં આવેલો છે। તો પાવાગઢમાં ડુંગરમાંથી કઈ નદી નીકળે છે? તો પાવાગઢના ડુંગરમાંથી વિશ્વામિત્રા નદી નીકળે છે। તો કર્ણદેવ સોલંકીએ બંધાવેલ કર્ણસાગર તળાવ કયા જિલ્લામાં આવેલું છે? તો કર્ણદેવ સોલંકીએ બંધાવેલ કર્ણસાગર તળાવ એ અમદાવાદ જિલ્લામાં આવેલું છે। તો વિરમગામનું કપાસનું મેદાન કઈ નદીના કિનારે છે? તો વિરમગામનું કપાસનું મેદાન એ રૂપેણ નદીના કિનારે છે। તો ગાંધીજીએ સાબરમતી આશ્રમની સ્થાપના ક્યારે કરેલી? તો ગાંધીજીએ સાબરમતી આશ્રમની સ્થાપના 17 જુલાઈ 1917 ના રોજ કરેલી। તો અમૃત વર્ષણી વાવ કયા જિલ્લામાં આવેલી છે? તો અમૃત વર્ષણી વાવ એ અમદાવાદ જિલ્લામાં આવેલી છે। તો ગુજરાતની એકમાત્ર રામસર સાઇટ કઈ છે? તો ગુજરાતની એકમાત્ર રામસર સાઇટ નળ સરોવર છે। તો અમૂલ ડેરીની સ્થાપના કોને કરી હતી? તો અમૂલ ડેરીની સ્થાપના ત્રિભુવનદાસ પટેલે કરી હતી। તો સરસ્વતી સાધના યોજના કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં શરૂ થયેલી? તો સરસ્વતી સાધના યોજના એ સુરેશચંદ્ર મહેતાના સમયમાં શરૂ થઈ હતી। અને સરસ્વતી સાધના યોજના સુરેશચંદ્ર મહેતાના સમયમાં શરૂ થઈ હતી, તે વખતે તે મુખ્યમંત્રી હતા। તો ગુજરાતની અધિકૃત વેબસાઇટ કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં શરૂ થઈ હતી? તો ગુજરાતની અધિકૃત વેબસાઇટ કેશુભાઈ પટેલ મુખ્યમંત્રી હતા તે સમયે શરૂ થયેલી। તો ગુજરાતમાં મધ્યાહન ભોજન યોજના કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં શરૂ થઈ હતી? તો ગુજરાતમાં મધ્યાહન ભોજન યોજના એ માધવસિંહ સોલંકી મુખ્યમંત્રી હતા તે સમયમાં શરૂ થઈ હતી। તો યુનિવર્સિટી સુધી મફત કન્યા કેળવણી કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં શરૂ થયેલી? તો યુનિવર્સિટી સુધી મફત શિક્ષણ કન્યા કેળવણીની યોજના માધવસિંહ સોલંકી મુખ્યમંત્રીના સમયમાં શરૂ થઈ હતી। તો ગુજરાતમાં સૌપ્રથમ બિન કોંગ્રેસી મુખ્યમંત્રી કોણ હતા? તો ગુજરાતમાં સૌપ્રથમ બિન કોંગ્રેસી મુખ્યમંત્રી તરીકે બાબુભાઈ પટેલ હતા। તો ગુજરાતના કયા મુખ્યમંત્રીએ પોલીસ યુનિયનને માન્યતા આપેલી? તો ગુજરાતના બાબુભાઈ પટેલ મુખ્યમંત્રીએ પોલીસ યુનિયનને માન્યતા આપેલી। તો ગુજરાતના બીજા મુખ્યમંત્રી શ્રી બળવંતરાય મહેતાનું વતન કયું છે? તો ગુજરાતના બીજા મુખ્યમંત્રી શ્રી બળવંતરાય મહેતાનું વતન ભાવનગર છે। તો કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં ગુજરાતનું પાટનગર અમદાવાદથી ગાંધીનગર ખસેડ્યું? તો હિતેન્દ્રભાઈ દેસાઈના મુખ્યમંત્રીના સમયમાં ગુજરાતનું પાટનગર અમદાવાદથી ગાંધીનગર ખસેડવામાં આવ્યું હતું। તો ગુજરાત વિધાનસભાનું પ્રથમ સત્ર ક્યાં ભરાયું હતું? તો ગુજરાત વિધાનસભાનું પ્રથમ સત્ર ઓપીડી વિભાગ સિવિલ હોસ્પિટલ અમદાવાદ ખાતે ભરાયું હતું। તો બળવંતરાય મહેતાની યાદમાં બળવંત સાગર ડેમ ક્યાં બનાવાયો છે? તો બળવંતરાય મહેતાની યાદમાં બળવંત સાગર ડેમ સુથારી ગામ કચ્છમાં આવેલો છે। તો પ્રથમ લોકાયુક્તની નિમણૂક કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં થયેલી? તો પ્રથમ લોકાયુક્તની નિમણૂક બાબુભાઈ પટેલના મુખ્યમંત્રીના સમયમાં થયેલી। તો કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં તાપીમાં પૂર આવેલું અને સુરતમાં પ્લેગ ફાટી નીકળેલો? તો છબીલદાસ મહેતાના મુખ્યમંત્રીના સમયમાં તાપી નદીમાં પૂર આવ્યું હતું અને સુરતમાં પ્લેગ ફાટી નીકળ્યો હતો। તો ઈસવીસન 2002માં પાટણ જિલ્લાની સ્થાપના કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં થયેલી? તો ઈસવીસન 2002માં પાટણ જિલ્લાની સ્થાપના કેશુભાઈ પટેલ મુખ્યમંત્રી હતા તે સમયમાં થયેલી। તો કયા મુખ્યમંત્રીના સમયમાં ગતિશીલ ગુજરાત પ્રોજેક્ટ શરૂ થયેલો?
तो आनंदीबेन पटेल मुख्यमंत्री हता ते समय मो गतिशील गुजरात प्रोजेक्ट शुरू थयेलो। तो अमर पैलेस क्या आवेलु छे? तो अमर पैलेस ए वांकानेर मो आवेलु छे। तो जयसिंह राव पुस्तकालय क्या आवेलु छे? तो जयसिंह राव पुस्तकालय ए वडोदरा मो आवेलु छे। तो बासरी बोरसी बंदर क्या आवेलु छे? तो बासरी बोरसी बंदर ए नवसारी मो आवेलु छे। तो गुजरात मो क्या सर्पगंधा वनस्पति मळे छे? तो गुजरात मो डांग जिल्ला मो सर्पगंधा वनस्पति मळे छे। तो रूठी राणी नु माळियु क्या स्थळे आवेलु छे? तो रूठी राणी नु माळियु ए ईडर मो आवेलु छे। अने ईडर साबरकांठा मो आवेलु छे। अने रूठी राणी नु माळियु ए ईडरिया गढ़ पर आवेलु छे। अमदावाद नो इतिहास पुस्तक कोने लख्यु छे? तो अमदावाद नो इतिहास पुस्तक मगनलाल वखत चंदे लख्यु छे। तो मजीरा नृत्य कोनु छे? तो मजीरा नृत्य ए नळकांठाना पढोराओनु छे। तो गंगा सरोवर क्या आव्यु छे? तो गंगा सरोवर ए बालाराम बनासकांठामो आव्यु छे। तो दूधसागर डेरीनी स्थापना कोने करेली? तो दूधसागर डेरीनी स्थापना मानसिंह पटेले करेली। तो अंगरियो रोग कया पाकमां थाय छे? तो अंगरियो रोग ए डांगरना पाकमां थाय छे। तो कच्छमां मध्य भाग केवा आकारनो होवाथी नाम कच्छ पड्युं हतुं? तो कच्छनो मध्य भाग काचबाना आकारनो होवाथी तेनुं नाम कच्छ पड्युं हतुं। तो डांगर संशोधन केन्द्र क्यां आव्युं छे? तो डांगर संशोधन केन्द्र नवागाम खेड़ामो आव्यु छे। तो हरिनो मारक छे शूरोनो के कोनी रचना छे? तो हरिनो मारक छे शूरोनो एक कवि प्रीतमनी रचना छे। तो भील सेवा मंडळनी स्थापना कोणे करेली? तो भील सेवा मंडळनी स्थापना ठक्कर बापाए करी थी। अने ठक्कर बापानुं साचुं नाम छे अमृतलाल ठक्कर। तो रवेची नो मेळो क्यां भराय छे? तो रवेची नो मेळो ए कच्छ मो भराय छे। तो चांपानेर मो डिसेम्बर मास मो योजाता सांस्कृतिक कार्यक्रम नुं नाम शुं छे? तो चांपानेर मो डिसेम्बर मास मो योजाता सांस्कृतिक कार्यक्रम नुं नाम पंच महोत्सव छे। तो गुजरात मो डेरी उद्योग ने समर्पित कई फिल्म बनावामां आवेली? तो गुजरात मो डेरी उद्योग ने समर्पित मंथन फिल्म बनावामो आवेली। तो गुदरियो नामनो रोग कया पाकमो थाय छे? तो गुदरियो नामनो रोग ए बाजरीना पाकमो थाय छे। तो पतंग म्यूजियम कया शहेरमो आवेलु छे? तो पतंग म्यूजियम ए अमदावाद शहेरमो आवेलु छे, जेने आपणे पतंग होटल तरीके पण ओळखीए छीए। એટલે કે પતંગ હોટલ અને પતંગ મ્યુઝિયમ એ અમદાવાદ શહેરમાં આવેલા છે। તો નાગરોનું આધ્યાત્મિક સ્થળ કયું શહેર ગણાય છે? તો નાગરોનું આધ્યાત્મિક સ્થળ વડનગર શહેર ગણાય છે। તો ગુજરાત સરકારે લાંબા ખાતે વીડ ફાર્મ કયા દેશની મદદથી તૈયાર કર્યું છે? તો ગુજરાત સરકારે લાંબા ખાતે વીડ ફાર્મ डेनमार्क देशनी मददथी तैयार कर्यु छे। तो पोरबंदरनु कीर्ति मंदिर कोने बंधाव्यु हतु? तो पोरबंदरनु कीर्ति मंदिर ए नानजी कालिदास मेहताए बंधाव्यु हतु। तो गुजरातमां आल्कलीज एंड केमिकल लिमिटेड क्यां आव्यु छे? तो गुजरातमां आल्कलीज एंड केमिकल लिमिटेड वडोदरामां आवेलु छे। तो साबर डेरीनी स्थापना कोने करी हती? तो साबर डेरीनी स्थापना भोळाभाई खोडीदास पटेले करी हती। तो अलग गुजरात राज्यनुं प्रथम सचिवालय क्यां शुरू थयेलुं? तो अलग गुजरातनुं प्रथम सचिवालय पांजरापोळ अमदावादमां शुरू थयेलुं। तो अलग गुजरात राज्यनुं प्रथम राजभवन क्यां शुरू थयेलुं? तो अलग गुजरातनुं प्रथम राजभवन ए मोतीशाह महेल अमदावादमां शुरू थयेलुं।
तो अलग गुजरात राज्यनी प्रथम वड़ी अदालत क्या शुरू थयेली? तो अलग गुजरात राज्यनी प्रथम वड़ी अदालत बीएम हॉस्पिटल अमदावाद मां शुरू थई हती। तो अलग सौराष्ट्र राज्य एटले के युनाइटेड स्टेट ऑफ काठियावाड़ नी स्थापना कोना हस्ते थयेली? तो अलग सौराष्ट्र राज्य एटले के युनाइटेड स्टेट ऑफ काठियावाड़ नी स्थापना सरदार वल्लभ भाई पटेल ना हस्ते थई हती। तो अलग सौराष्ट्र राज्य नी स्थापना क्यारे थई हती? तो अलग सौराष्ट्र राज्य नी स्थापना 15 फेब्रुआरी 1948 ना रोज थई हती। तो सौराष्ट्रना प्रथम मुख्यमंत्री कोण हता? तो सौराष्ट्रना प्रथम मुख्यमंत्री तरीके उच्छंगराय डेबरे हता। तो उच्छंगराय डेबरे ना राजीनामु आपता सौराष्ट्रना बीजा मुख्यमंत्री कोण बनेला? तो उच्छंगराय डेबरे राजीनामु आपता सौराष्ट्रना बीजा मुख्यमंत्री रसिकलाल परीख बन्या हता। तो सौराष्ट्रना प्रथम राज्यपाल कोण हता? तो सौराष्ट्रना प्रथम राज्यपाल जामनगरना जाम साहेब दिग्विजय सिंह हता। तो महागुजरात आंदोलन दरमियान हिंसक बनावना विरोध में कोणे उपवास करेला? तो महागुजरात आंदोलन में हिंसक बनावना विरोध में मोरारजी भाई देसाई उपवास करेला। तो गुजरात राज्य की स्थापना समय वहीवटकर्ता ने रविशंकर महाराजे सेना थी दूर रहेवानी सूचना आपी हती। तो गुजरात राज्य की स्थापना समय वहीवटकर्ता रविशंकर महाराज ने तुमारशाही थी दूर रहेवानी सूचना आपी हती। तो पाकिस्तान साथे जोड़ाण करवानी जाहरात करनार जूनागढ़ नो नवाब कोण हतो? तो पाकिस्तान साथे जोड़ाण करवानी जाहरात करनार जूनागढ़ नो नवाब मोहम्मद खान तीजो हतो। तो जूनागढ़ नो नवाब मोहम्मद खान तीजा ने पाकिस्तान साथे जोड़वा माटे उश्केरनार तेना सचिव कोण हता? तो जूनागढ़ना नवाब मोहम्मद खान तीजा ने पाकिस्तान साथे जोड़वा उश्केरनार तेमना सचिव शाह नवाज भुट्टो हता। तो जूनागढ़ना कया गामे पाकिस्तान साथे जोड़ाणनो विरोध करेलो? तो जूनागढ़नो बाबरियावाड़ गामे पाकिस्तान साथे जोड़वा जोड़ाणनो विरोध करेलो। तो भावनगर मो कयुं म्यूजियम आव्युं छे? तो भावनगर मो बार्टन म्यूजियम आवेलुं छे। तो गिरधार भाई बाढ़ संग्रहालय क्या आवेलू छे? तो गिरधार भाई बाढ़ संग्रहालय ए अमरेली मा आवेलू छे। तो गांधी स्मृति म्यूजियम क्या आवेलू छे? तो गांधी स्मृति म्यूजियम ए भावनगर मा आवेलू छे। तो म्यूजियम ऑफ एंटीक्विटीज क्या आवेलू छे? तो म्यूजियम ऑफ एंटीक्विटीज ए जामनगर मा आवेलू छे। तो राजवी परीख आर्ट कॉलेज आर्कियोलॉजिस्ट म्यूजियम क्या आव्यू छे? तो राजवी परीख आर्ट कॉलेज आर्कियोलॉजिक म्यूजियम ए खंभात खाते आवेलू छे। श्यामल वन क्या आव्यू छे? तो श्यामल वन ए शामळाजी मां आवेलू छे। तो पावक वन क्या आवेलू छे? तो पावक वन ए पालीताणा मां आवेलू छे। तो गोविंद गुरु स्मृति क्या आव्यू छे? तो गोविंद गुरु स्मृति वन ए मानगढ़ हिल्स मां आवेलू छे। तो तीर्थक वन क्या आवेलू छे? तो तीर्थक वन ए तारंगाना मां आवेलू छे। तो विरासत वन क्या आवेलू छे? तो विरासत वन ए पावागढ़ मां आवेलू छे। तो हरिहर वन क्या आवेलू छे? तो हरिहर वन ए सोमनाथ खाते आवेलू छे। तो नागेश्वर वन क्या आवेलू छे? तो नागेश्वर वन ए नागेश्वर द्वारका मो आवेलू छे। तो भक्ति वन क्या आवेलू छे? तो भक्ति वन ए चोटीला मो आवेलू छे। तो शक्ति वन क्या आवेलू छे? तो शक्ति वन ए कागवाड़ जेतपुर मो आवेलू छे। तो पुनीत वन क्या आवेलू छे? तो पुनीत वन गांधीनगर खाते आवेलू छे। तो रक्षावन क्या आवेलू छे? तो रक्षावन ए रुद्रमाता डेम भुज कच्छ मां आवेलू छे। तो कया युद्ध मां मातपणनी बहनोए सेनाने करेली मददनी याद मां रक्षक वन बनावायू? तो भारत पाकिस्ताननुं युद्ध 1971 मां मातपणनी बहनोए
सेनानी करेली मदद नी याद मां रक्षक वन बनावायु छे। तो भारत पाकिस्तान युद्ध 1971 दरमियान कया विस्तार नी स्त्रियों भांगी गयेला भूजनी हवाई पट्टी रातोरात तैयार करीने श्रम शक्ति नो परिचय आपेलो। तो भारत पाकिस्तान ना युद्ध दरमियान 1971 दरमियान माधपर विस्तार नी स्त्रियों भांगी गयेली भूजनी हवाई पट्टी रातोरात तैयार करीने श्रम शक्ति नो परिचय आपेलो। तो रक्षक वन नु उद्घाटन कया वन महोत्सव दरमियान थयुं हतुं? तो रक्षक वन नु उद्घाटन 1971 मा वन महोत्सव दरमियान थयुं हतुं। तो मांगल्य वन क्यां आव्युं छे? तो मांगल्य वन ए अंबाजी खाते आव्युं छे। तो महिसागर वन क्यां आवेलुं छे? तो महिसागर वन ए आणंद खाते आवेलुं छे। तो शहीद वन क्यां आव्युं छे? तो शहीद वन धोलर जामनगर मां आव्युं छे। तो जानकी वन क्यां आवेलुं छे? तो जानकी वन ए नवसारी मां आव्युं छे। तो आम्र वन क्यां आवेलुं छे? तो आम्र वन ए वलसाड खाते आवेलुं छे। तो एकता वन क्यां आवेलुं छे? तो एकता वन ए बारडोली खाते आवेलुं छे। तो वीरांजली वन क्यां आवेलुं छे? तो वीरांजली वन ए पाल दढवाल बनासकांठा मां आवेलुं छे। तो गुजरात सरकारे सौ प्रथम कया सांस्कृतिक वन नु उद्घाटन करेलुं? तो गुजरात सरकारे सौ प्रथम पुनीत सांस्कृतिक वन नु उद्घाटन करेलुं। अने पुनीत सांस्कृतिक वन नु उद्घाटन ईस्वीसन 2004 मां करवामां आवेलुं हतुं। तो गुजरात नु सौथी जूनुं म्यूजियम कयुं छे? तो गुजरात नु सौथी जूनुं म्यूजियम कच्छ म्यूजियम भूज मां आवेलुं छे। तो केलिको म्यूजियम ऑफ टेक्सटाइल क्यां आवेलुं छे? तो टेलिको म्यूजियम ऑफ टेक्सटाइल ए अहमदाबाद मां आवेलुं छे। तो केलिको म्यूजियम ऑफ टेक्सटाइल कोनी समयनी वस्तुओनी संग्रह छे? तो टेलिको म्यूजियम ऑफ टेक्सटाइल ए अंबालाल साराभाई समयनी वस्तुओनो संग्रह छे। तो आदिवासी अंश नृवंश विज्ञान म्यूजियम क्यां आव्युं छे? तो आदिवासी अने नृवंश विज्ञान म्यूजियम ए अहमदाबाद खाते आवेलुं छे। तो नेचरल हिस्ट्री संग्रहालय क्यां आवेलुं छे? तो नेचरल हिस्ट्री संग्रहालय ए गांधीनगर खाते आवेलुं छे। तो ढींगली म्यूजियम क्यां आव्युं छे? तो ढींगली म्यूजियम ए राजकोट खाते आवेलुं छे। आ लेक्चर खूब ज इम्पोर्टंट छे, तमे ध्यान थी 2-3 वखत रिपीट करी लेजो, कारण के आमांथी 2-3 માર્કના ક્વેશ્ચન આવે છે। પછી જોઈએ તો લેડી વિલિયમ્સ મ્યુઝિયમ ક્યાં આવ્યું છે? તો લેડી વિલિયમ મ્યુઝિયમ એ ધરમપુર વલસાડમાં આવેલું છે। તો આઇન્સ્ટાઇનના સાપેક્ષતાવાદ અને અભ્યાસ કરનાર ગાંધીવાદી ગણિતશાસ્ત્રી અને ભૌતિકશાસ્ત્રી કોણ હતા? તો આઇન્સ્ટાઇનના સાપેક્ષતાવાદ પર અભ્યાસ કરનાર ગાંધીવાદી ગણિતશાસ્ત્રી અને ભૌતિકશાસ્ત્રી પીસી વૈદ હતા। સ્પેસ ટાઈમ જીઓમેટ્રિક ને લગતી વૈદ મેટ્રિક્સ ની શોધ કોને કરી હતી? તો સ્પેસ ટાઈમ જીઓમેટ્રિક ને લગતી વૈદ મેટ્રિક ની શોધ પીસી વૈદે કરી હતી। તો પીસી વૈદ નું પૂરું નામ શું છે? તો પીસી વૈદ નું પૂરું નામ છે પ્રહલાદભાઈ ચુનીલાલ વૈદ। તો ભાવનગર ખાતે ગુજરાત ગણિત મંડળીની સ્થાપના કોણે કરી હતી? તો ભાવનગર ખાતે ગુજરાત ગણિત મંડળની સ્થાપના પીસી વૈદે કરી હતી। તો શેઠી અને પાનમ કઈ નદીને મળતી નદીઓ છે? તો શેઠી અને પાનમ એ મહી નદીને મળતી નદીઓ છે। તો કચ્છના રણ અને કચ્છના મુખ્ય ભાગ વચ્ચે આવેલી સાંકડી જમીનની પટ્ટીને કયા નામે ઓળખાય છે? તો કચ્છના રણ અને કચ્છના મુખ્ય ભાગ વચ્ચે આવેલી સાંકડી જમીનની પટ્ટીને બન્ની તરીકે ઓળખવામાં આવે છે। તો જામનગરનું ધુમલી કયા વંશનું પ્રાચીન રાજધાની છે? તો જામનગરનું ધુમલી એ જેઠવા વંશની પ્રાચીન
राजधानी हती। तो देवभूमि द्वारका जिल्लानु मुख्य मथक कयुं छे? तो देवभूमि द्वारका जिल्लानु मुख्य मथक खंभाड़िया छे। तो परिचय छे मंदिर देवने मारो अने मस्जिद मो खुदा ओळखे छे आ कोनी काव्य पंक्ति छे? तो परिचय छे मंदिर देव मां मारो अने मस्जिद मां खुदा ओळखे छे ए शून्य पालनपुरी नी काव्य पंक्ति छे। तो छे कृष्ण ना सुदर्शन जेवो जगाट मारो कोनी रचना छे? तो छे कृष्ण ना सुदर्शन जेवो जगाट मारो ए अमृत घायल नी रचना छे। तो शोधु छु हूं एवी ज कविता कोनी रचना छे? तो शोधु छु हूं एवी ज कविता ए आदिल मंसूरी नी काव्य रचना छे। तो भवनाथ नो मेळो क्या भराय छे? तो भवनाथ नो मेळो ए जूनागढ़ मां भराय छे। तो अमेरे वारेलू कोरू आंगणू तमे कुंकुम पगलानी भात कोनी रचना छे? तो अमेरे वारेलू कोरू आंगणू तमे कुंकुम पगलानी भात ए माधव रामानुजनी रचना छे। तो माधव रामानुजनी नवलकथा पिंजरनी आर पार कोना जीवन पर आधारित छे? तो माधव रामानुजनी नवलकथा पिंजर ने आर पार ए प्राणीविद रूबिन डेविड ना जीवन पर आधारित छे। तो सरदार पटेल कृषि यूनिवर्सिटी क्या आवेली छे? तो सरदार पटेल कृषि यूनिवर्सिटी दांतीवाड़ा बनासकांठा मां आवेली छे। तो गुजराती भाषा में भक्ति गीतो लखवानी शुरुआत कोने करी हती? तो गुजराती भाषा में भक्ति गीतो लखवानी शुरुआत नरसिंह मेहताए करी हती। तो कर्कवृत गुजरात में कया डूंगर पर थी पसार थाय छे? तो कर्कवृत गुजरात ना धीणियोधर डूंगर पर थी पसार थाय छे। तो विश्व बैंक द्वारा जाहिर सुविधाओ आपवा टेक्नोलॉजी नो उपयोग बाबते पहल करनार गुजरात नु शहर कयुं छे? तो विश्व बैंक द्वारा जाहिर सुविधाओ आपवा टेक्नोलॉजी नो उपयोग करवा बाबते पहल करनार गुजरात नु राज्य राजकोट छे। तो बंसीलाल वर्मा नामना कार्टूनिस्ट कया नामे जाणीता हता? तो बंसीलाल वर्मा नामना कार्टूनिस्ट ए चकोर तरीके जाणीता हता। तो चांपानेर ने यूनेस्को क्यारे वर्ल्ड हेरिटेज मां स्थान आप्यु हतु? तो चांपानेर ने यूनेस्को ईस्वी सन 2004 मां वर्ल्ड हेरिटेज मां स्थान आप्यु हतु। तो गांधीजी ना आध्यात्मिक गुरु कोण हता? तो गांधीजी ना आध्यात्मिक गुरु तरीके श्रीमद राजचंद्र हता। अने तमारे गांधीजी ऊपर पर्टिक्युलर वीडियो जोईतो होय तो मैं आ चैनल पर अपलोड करेलो छे, तो जईने जोई लेजो। तो स्वातंत्र संग्राम समय थयेल खेड़ानी लड़तनो इतिहास कोना द्वारा लखवामो आवेलो हतो? तो स्वातंत्र संग्राम समय थयेल खेड़ानी लड़तनो इतिहास संकललाल परिक द्वारा लखवामो आव्यो हतो। तो रामदेव पीर नु स्मारक रणुजा कया जिल्ला मां आवेलू छे? रामदेव पीर नु स्मारक रणुजा ए राजकोट जिल्ला मां आवेलू छे। ब्रह्मा नारद नु विरल मूर्ति स्थल कामरेज क्यां आवेलू छे? तो ब्रह्मा नारद नु विरल मूर्ति स्थल कामरेज ए सूरत मां आवेलू छे। तो आदिवासी विद्यार्थीओना अभ्यास माटे कया जिल्ला मां बिरसा मुंडा आदिवासी यूनिवर्सिटी नी स्थापना थई छे? तो आदिवासी विद्यार्थीओना अभ्यास माटे नर्मदा जिल्लामां बिरसा मुंडा आदिवासी यूनिवर्सिटीनी स्थापना थई छे। तो गुजरातना कया ऐतिहासिक शहेरमां संगीत सम्राट तानसेननी दीपक रागनी दाहने संगीत द्वारा शमावामां आवी हती? तो गुजरातना वडनगरमां ऐतिहासिक शहेरमां संगीत साम्राज्य तानसेननी दीपक रागनी दाहने संगीत द्वारा शमावामां आवी हती। तो तानसेननी दीपक रागिणी दाहने संगीत द्वारा कोणे समावेली हती? तो तानसेननी दीपक रागिणी दाहने संगीत द्वारा
ताना अने रीरी नामनी बे बहनोए समावेली हती। तो तारा अने रीरी कोनी पुत्रियो हती? तो तारा अने रीरी ए नरसी मेहतानी देहोदरी शर्मिष्ठानी पुत्रियो हती। तो शर्मिष्ठा तळाव क्यां आव्युं छे? तो शर्मिष्ठा तळाव ए वडनगरमां आव्युं छे। तो लोकवायका मुजब शर्मिष्ठा तळाव शेना पाणीनुं बनेलुं छे? तो लोकवायका मुजब शर्मिष्ठा तळाव ए अरवल्लीमांथी नीकळेल कपिल नदीना पाणीमांथी बनेलुं छे। तो तारा रीरीए कयो राग गायने तानसेनने दाहने शांत करेलो? तो तारा रीरीए मल्हार राग गायने तानसेनना दाहने शांत करेलो। तो तारा रीरीना मनमां कोणे आलाप रचेलो? तो तारा रीरीना मनमां तानसेनी आलाप रचेलो। कोना दरबारमां हाजर न थवा माटे ताना रीरीए पोताने अग्नि समर्पित कर्या हता? तो अकबरना दरबारमां हाजर न थवा माटे तारा रीरीए पोताने अग्नि समर्पित कर्या हता। तो शर्मिष्ठा तळावनी स्थानिको कया नामे ओळखे छे? तो शर्मिष्ठा तळावने स्थानिको विश्वामित्री नामे ओळखे छे। तो गुजरातमां सुल्तान अहमद शाहे वसावेलू अहमदनगर हाल कया नामे ओळखाय छे? तो गुजरातमां सुल्तान अहमद शाहे वसायेलू अहमदनगर ए हिम्मतनगर तरीके ओळखाय छे। तो भगवान धर्मनाथनी मूर्ति धरावतु पानसर कया जिल्लामां आवी छे? तो भगवान धर्मनाथनी मूर्ति धरावतु पानसर ए गांधीनगर जिल्लामां आवेलू छे। तो आदिवासीओने उच्च शिक्षणनी सुविधा माटे गोधरा पंचमहालमां कई युनिवर्सिटी स्थापवामां आवी? तो आदिवासीना उच्च शिक्षणनी सुविधा माटे गोधरा पंचमहालमां गुरु गोविंद युनिवर्सिटी नी स्थापना करवामां आवी। तो ईस्वीसन 1938 मां सूरत हीरापुरामां योजायेल कोंग्रेसनुं 51मुं अधिवेशन कोनी अध्यक्षतामां योजायुं हतुं? तो ईस्वीसन 1938 मां सूरतना हीरापुरामां योजायेलुं कोंग्रेसनुं 51मुं अधिवेशन ए सुभाषचंद्र बोसनी अध्यक्षतामां योजायुं हतुं। तो सरदार पटेल बारडोली सत्याग्रह कया वर्षे शुरू करेलो? तो सरदार पटेले बारडोली सत्याग्रह ईस्वीसन 1928 मां शुरू करेलो। तो श्री कृष्णना देह त्याग थवानुं स्थळ भालनार तीर्थ कया जिल्लामां आवेलुं छे? तो श्री कृष्णना देह त्याग थनार स्थळ भालनार तीर्थ ए गीर सोमनाथ जिल्लामां आवेलुं छे। तो भगवान श्री कृष्णना लग्न थवानी लोकवायका साथे जोड़ायेल स्थळ माधवपुर कया जिल्लामां आवेलुं छे? तो भगवान श्री कृष्णना लग्न थयानी लोकवायका साथे जोड़ायेल स्थळ माधवपुर ए पोरबंदर जिल्लामां आवेलुं छे। तो भातीजी महाराजनुं पवित्र धाम फागवेल क्यां आवेलुं छे? तो भातीजी महाराजनुं पवित्र धाम फागवेल ए खेड़ामां आवेलुं छे। तो भारतमां सर्वोच्च न्यायालयना न्यायाधीशनी निमणूक पामनार प्रथम गुजराती कोण हता? तो भारतना सर्वोच्च न्यायाधीश तरीके निमणूक पामनार प्रथम गुजराती हरिलाल कणिया हता। तो दक्षिण काशी तरीके ओळखातुं चांदोद कया जिल्लामां आव्युं छे? तो दक्षिण काशी तरीके ओळखातुं चांदोद वडोदरा जिल्लामां आव्युं छे। तो नीलकंठराय छत्रपतिनुं नाम कया क्षेत्र साथे संकळायेलुं छे? तो नीलकंठराय छत्रपतिनुं नाम बहिरा मुंगानी शाळाओ ना क्षेत्रमां जोडायेलुं छे। तो गुजरातना प्रथम अंधशाळाना स्थापक कोण हता? तो गुजरातनी प्रथम अंधशाळाना स्थापक नीलकंठराय छत्रपति हता। तो ताम्रपत्रों अने सिक्काओनो संग्रहालय माटे प्रख्यात वल्लभीपुर कया जिल्लामां आवी छे? तो ताम्रपत्रों अने सिक्काओना संग्रह माटे प्रख्यात वल्लभीपुर ए भावनगर जिल्लामां आवेलू छे। तो सतलाणा तालुको कया जिल्लामां आवेलो छे? तो सतलाणा तालुको ए मेहसाणा जिल्लामां आवेलो छे।
तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ना हस्ते सोमनाथ मंदिर नो जीर्णोद्धार कई साल मां थयेलो? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ना हस्ते सोमनाथ मंदिर नो जीर्णोद्धार ईस्वी सन 1951 मां थयेलो। तो सोमनाथ मंदिर ना जीर्णोद्धार माटे डॉक्टर राजेंद्र प्रसादे कोने आमंत्रित करेला? तो सोमनाथ मंदिर ना जीर्णोद्धार माटे डॉक्टर राजेंद्र प्रसादे कन्हैयालाल मुंशी ने आमंत्रित करेला। आ साथे ज आजनो लेक्चर पूरो करीए छीए। जो तमने वीडियो गमे होय तो वीडियो ने लाइक करजो, वधुमां वधु शेर करजो, नीचे कमेंट करजो के आगळ कया वीडियो तमारे जोईए छे, अने मारी चेनल ने सब्सक्राइब करी बेल आइकन क्लिक करी देजो जेथी आवनारा आवा ज वीडियो नोटिफिकेशन मळती रहे। थैंक यू वॉचिंग फॉर माय वीडियो।